ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा जितेंद्र आव्हाड यांनी राम मांसाहारी होता हे वक्तव्य राष्ट्रवादी काँग्रेसच्या शिरडी येथे झालेल्या मेळाव्यात केलं होतं या वक्तव्याचे पडसाद राज्यभर उमटले आहेत याच घटनेचा निषेध करण्यासाठी उल्हासनगरमधील किन्नर समाज रस्त्यावर उतरले आहे हिल्ल्यान पोलीस ठाण्यात निवेदन देऊन गुन्हा दाखल करण्याची मागणी केली यावेळी किन्नर समाज आणि हिंदू संघटनेचे पदाधिकारी मोठ्या संख्येने उपस्थित होते नमस्कार हम तो संस्था से हैं और जैसा कि अभी परसों के दिन शिरडी में जो माननीय आमदार हैं जितेन रावट जी राष्ट्रवादी के उन्होंने एक भाषण दिया और उसमें एक बात बोली कि इस जो शे, प्रभु श्री राम जी है वो मांसाहारी थे इसलिए हम मटन खाते या मांसाहार है तो इससे कहीं ना कहीं हमारी जो एक हिंदू होने के नाते हमारी जो भावना को बुरा लगा है हमारे हमें बहुत बुरा लगा है और दूसरी बात ऐसा है कि शुरू से जैसे रामचरितमानस मानस में भी लिखा हुआ है कि जो किन्नर है उनको भगवान राम का वरदान है इसलिए लोग हमको आज पूछते हैं लोग हमको मानते हैं वो हमें बधाइयां देते हैं सब देते हैं अगर ऐसे तरह के भाषण होते हैं तो ये कहीं ना कहीं हमारे दिल को दुखता है कि आप अपने जो राजनीति कर रहे आप अपने राजनीति करिए जब हम अपने महापुरुषों को या हमारे जो भगवान है जो हमारे आदर है जो भी अगर महापुरुष भी हैं हमारे तो उनका नाम नहीं लेना चाहिए उन पर किचड़ नहीं उछालनी चाहिए और जैसे कि भारत देश बहुत बड़ा है और इसमें सब सारी नदियाँ जो आती हैं सागर से मिलती है वैसे हम जितने भी सारे धर्म हैं हम सब एक इस भारत में देखने मिलता है कि सारे धर्म के लोग एक साथ रहते हैं तो हमको एक हिलमिल के एक सागर के जैसा रहना चाहिए मैं इतना ही कहना चाहूँगी कि वो आए प्रेस वार्ताले और हा सारे हिंदू हिंदूजन की भावना दुखी हुई है लिए वो माफी मांगे अध्यक्ष अखंड हिंदू सेना दीपक जगन्नाथ करंडे मी द्वारली मधून आलेलो आहे आज आपण जे बघितलं जितेंद्र आव्हाड यांनी जे भाष्य केलेलं आपल्या रामाबद्दल प्रभू श्रीरामाबद्दल ते अतिशय निंदनीय आहे आणि आज सोबत हिंदू हिंदू मध्ये माणसं बायका नाही आले आणि माणस आका माझा किनर समाज उभा आहे मला गर्व आहे कि कॉल वहां किन्नर समझ आकी हिंदू फक्त फैक्त नावालाई फिर मोबाइल वैसेज आला अरे ये चुकी से चुकी से गेले हिंदू ना जागोवा आज जागवा हिंदू सा लड़ा आवाज उचला जय महाराष्ट्र और ये कहना चाहते हूँ जैसे कि आज पहली हम लोग किन्नर लोग ने ऑब्जेक्शन उप्षिक, उठाया इस बात पे और ऐसे भी और कितने सारे ये भारत में हम जो हिंदू है उन सबको भी आज हम किन्नर हो के हम लोग ने आवाज उठाया और जो बाकी के आदमी और औरत है वो भी थे उस समय में जब श्री राम वनवास को जा रहे थे हाँ तो आज भी आज हम सब मिलके हाँ आवाज़ ये उठाना चाहिए आकाश साहने स्वानंद मीडिया उल्लासनगर ताजा ख़राबूड़ी इंस्टाटीस स्वानंद न्यूज़ला सब्सक्राइब करा अन्य बेल आइकॉन क्लिक करा